Assalamu alaikum junior one, how are you all? I hope you all are enjoying Ramadan and also completing your work inshallah. Beta, today we are going to start English Nexus Grammar new chapter number 4, two sounds of G. So please open page number 12. टू साउंड्स ऑफ जी की टू साउंड्स को आज हम डिस्कस करेंगे. बट द डिफरेंस इस बेटा इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है दैट वन साउंड ऑफ जी इट्स ओन साउंड, कि जी की जो पहली साउंड है वो उसमें जी की ही आवाज़ आती है. द अदर साउंड ऑफ जी इज़ लाइक दैट ऑफ जे, लेकिन जी की जो दूसरी साउंड है उसमें जो आवाज़ आती है वो लाइक दैट ऑफ जे की तरह होती है. आई रिपीट, वन साउंड ऑफ जी इज़ इट्स ओन साउंड. जी की जो पहली साउंड है वो उसकी अपनी ही साउंड होती है और जो दूसरी साउंड है वो होती है जे की साउंड. लेट्स स्टार्ट प्रैक्टिस. साउंड्स ऑफ जी एज जी. अब हम उन साउंड्स की बात करेंगे जिनका फर्स्ट लेटर भी जी है और उनकी आवाज़ भी जी की ही आती है. लाइक घेट, घेट, गोट, गोट, गन, गैस, गार्लैंड, गूज, गर्ल, ग्लोब. आई रिपीट, गेट, गोट, गन, गैस, गार्लैंड, गूज, गर्ल, ग्लोब. मूव ऑन नेक्स्ट. साउंड ऑफ जी एज जे. अब हम उस साउंड्स की बात करेंगे जो फर्स्ट लेटर उसका जी है लेकिन जो साउंड है वो आती है जे की. लाइक जिराफ, जिराफ, जिम, जिम, जिप्सी, जिप्सी, जेम्स, जेम, जर्म्स, जेम, जाइंट, जिंजर, जेल. आई रिपीट, जिराफ, जिम, जिप्सी, जर्म्स, जेम, giant, ginger, gel. Okay, now move on page number 13. Answer, how many sounds of G are there? I already told you that there are two sounds of G, so you have to write the answer 2, TWO2. Second, what is the one sound of G like? G की जो पहली साउंड है वो किस तरह होती है बेटा? G की जो पहली साउंड है वो क्या है? इट्स ओन. क्या है? इट्स ओन, उसकी अपनी साउंड है. व्हाट इज़ द अदर साउंड ऑफ जी लाइक? जी की जो दूसरी साउंड है वो किस तरह होती है? इट्स लाइक जे. वो कैसे होती है? इट्स लाइक जे. सो यू हैव टू राइट जस्ट जे. ओके, कंप्लीट दिस एक्सरसाइज ऑन पेज नंबर 13 पार्ट ए. टेक गुड केयर ऑफ योर सेल्फ. थैंक यू सो मच. अल्लाह हाफिज़.